घुटने वाले को घुटने वाले बुला लो। हाँ बस सोचो कि दूसरे सारे से चलूंगा, मैं सारे चलो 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 अपने सारे में ये ऐसे चलोगे अपने सारे डंड निकालो को निकल दो डंड निकालो ये सवाल। हाँ जैसे डंड निकालो अपने अंदर चलो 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 जा तुम अंदर पहुंच स्कूल में बैठ जाओ जब समझे पैर पेट है कैसी लगी बॉडी हो ठीक लगी है अब तो ठीक हो जाओगे उम्मीद लग गई है अब हमारे गिर गए तो है ना चलो पीछे खड़े हो जाओ पीछे साथ कौन साथ पीछे उधर खड़े हो जाओ ये गिरा तो जेड वाला अरे ये गिरा तो जेड वाला चलो जैसे पहली बड़ा बात नहीं ऐसे नहीं चल पाएंगे बस हल्का सा छू गया चल लेंगे चलो हल्का सा पकड़ लो बस चलो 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 हाँ डर बहुत तेजी हाँ चलो सब दे दिए बेटे का अपना साथ लो चलो अपने साथ पे चलो सीधे हो सीधे चलो चलो आप चलो चलो अपने साथ में गेट कलर दे रही है याद है अरे छोड़िए पेट छोड़ा इसे चलो आप कलर दे रहे पेट चलो चलो ऐसे हाँ अपने पेट में पेट चलो ये चलते रहे हो इधर तुम्हें डर लग रहा है अपने पेट में पेट तो चलने दे वही ना अपने पेट में पेट है तुम्हारा कोई हमारे पेट में पेट तो नहीं है चलो ठीक है मस्त तो दिखा दे चलो ठीक है